हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ या कि ईयरफोन सेटिंग्स को बदल सकते हो या कि फिर बना सकते हो। मैं कहना चाहूँगा कि आप बना सकते हो। सो गाइस, आज के इस समय में ज़्यादातर मोबाइल मतलब एमआई के मोबाइल में एक प्रॉब्लम आ रही है। रेडमी, सोनी, ये सभी सारे मोबाइलों में एक प्रॉब्लम आ रही है कि आप कोई भी ईयरफोन या ब्लूटूथ लेते हो तो आप ईयरफोन को जैसे ही प्लगिंग करते हो तो आप चेक करते होगे कि आपको वन साइड का ही साउंड मिल रहा है, एक साइड का ही आवाज़ आ रहा है आपके, जैसे कि आपके ईयरफोन्स में एक साइड का सिर्फ आवाज़ आ रहा है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है और इसको कैसे ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में कम्प्लीटली मैं समझाने वाला हूँ। तो गाइस, इसी प्रकार के नए नए वीडियोस को पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर इससे आपका काम बन जाता है इस वीडियो को देखने के बाद तो एक लाइक और एक शेयर बनता है। तो गाइस, कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी। तो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, इसको करने के लिए आपको जैसे सेटिंग से ख़राब होता है तो आपको सेटिंग में ओके करना होगा। सेटिंग जैसे ही आप ओपन कर लोगे, सेटिंग ओपन करने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर देख लोगे एमआई का मोबाइल है मेरा, एमआई नोट 8 है। आपको एक्सेसिबिलिटी में क्लिक करना होगा। एक्सेसिबिलिटी में जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो मोनो ऑडियो का ऑप्शन है, ऑडियो एंड स्क्रीन टेक्स्ट का ऑप्शन आएगा एक। सो गाइस, आप यहाँ से देख सकते हो कि आप यहाँ पे फिर आपको यहाँ पर देख रहे ना, लेफ्ट में आप सिर्फ सुनना चाहते हो तो लेफ्ट का क्लिक करना, और अगर आप बीच में करोगे तो आपको दोनों साइड का सुनाई देगा, और राइट करोगे तो सिर्फ राइट का ही सुनाई देगा। तो आपको बीच में करके छोड़ देना होगा। आपको ट्राई करना होगा कि आपका सही हो गया या गलत है, अभी नहीं सुनाई दे रहा है। अगर गलत हो जाए, आपका सुनाई न दे, दोनों साइड सुनाई न दे, तो आप वीडियो को डिसलाइक करके और बैड कमेंट करके चले जाना। प्लीज़ गाइस, इस वीडियो को अगर आपका काम बन जाता है तो एक पूरी लाइक करना। और मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, बाय बाय।